है सोनालिका DI 50। तो भाई जैसा लग रहा था मुझे आज वहाँ सोनालिका DI 50 खींचेगा, तो भाई स्टंट करने कर दिया देखना। तो ये स्टंट होगा स्टंट होने का तो है नहीं, वहाँ खेत अंदर हो रहे गिरने हो रहे। तो भाई ना जो सुपर सेटल में आया ट्रैक्टर अभी स्टंट करेगा। तो ये भाई स्टंट करने की कोशिश कर रहे हैं DI 50। तो देख सकते हैं स्पीड काफी अच्छी है ट्रैक्टर की, गियर नहीं पकड़ा ट्रैक्टर ने। ये देखते हैं गियर पकड़ा कि नहीं पकड़ लिया। ट्रैक्टर अच्छी परफॉर्मेंस दिखा रहा है, वैसा गिरना खेलना उसका नहीं ट्रैक्टर। ये देखो ये ऐसे ऐसे काम कोई दिखाता है ट्रैक्टर से भाइयों। यहाँ पे गिल्ला हो रहा ना देख सकते हो, कल बारिश होगी तो देख सकते हो पब्लिक। यहाँ नहीं उठने का पर लगा को नहीं जाएगा, दोनों कहीं तो स्लिप मरवा गए नहीं उठ जाएगा आराम से। तो देख सकते हो भाई स्टंट दिखाने की कोशिश कर रहा था, स्टंट तो दिखा नहीं सकते पर नुकसान हो जाएगा वैसे पक्के पर ट्रैक्टर में जैसे भाई कर रहे हैं।